मेरे पास है 10 रुपए के स्काई शॉट से लेके सीधे 5000 तक के स्काई 5000 शॉट। का और स्काई 5000 शॉट। वाला तो सीधे पंजाब से आया था। सबसे भाई पहले इस 10 रुपए बंदे के वाले को चैनल फोड़ को के देखेंगे सब्सक्राइब कैसा करना भाई, धमाका बहुत करता है। तगड़ी और वीडियो 10 रुपए के बनाता है। हिसाब से बहुत अच्छा था। और अब बारी थी 50 और 100 रुपए वाले भाई स्काई साहब। शॉट को देखने की। ये है 50 रुपए वाला और ये है 100 रुपए वाला और ये है 500 रुपए का स्काई शॉट 500 जो वाला कि देखते सोनी भाई ब्रांड कैसा का चल था। रहा है। और ये भाई बहुत गंदा धमाका करता है। नहीं ओ भाई ओहो। साहब। और ये है 1000 रुपए का 1000 स्काई शॉट। वाला ये भाई। ऊपर जाके गाइस आग फेंकता है। ओ भाई साहब मजा आ गया भाई अब इसमें बारी तो। थी पंजाब के 5000 के पटाखे को 5000 फोड़ने की। वाला इसे नहीं चला पुख्ता रहा क्या देखने के लिए भाई? आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा।